Hello, friends. Back again. Your acupressure therapist, Sarita Kothari. We can heal ourselves without a pill. तो दोस्तों, आज मैं वापस आपको एक कफ के ही कुछ सिम्टम्स के बारे में और उसका इलाज बताऊंगी। जैसे कि वेदर चेंज होने के कारण और कितनी बार फेफड़ों की नली में इन्फेक्शन हो जाता है, जिससे हानिकारक चीज़ टॉक्सिन हमारे फेफड़ों के अंदर चली जाती है और हमारा शरीर खासकर उन हानिकारक चीज़ों को बाहर निकालने की कोशिश करता है। एक्चुअली क्या होता है दोस्तों कि हमारी बॉडी के अंदर अगर कोई भी अनवांटेड चीज़ आ जाती है तो हमारी बॉडी उसे बाहर निकालने की कोशिश करता है। तो इसी तरह कोई भी टॉक्सिन हमारी बॉडी के अंदर आ जाती है तो खासकर बॉडी उसको बाहर निकालने की कोशिश करता है। तो जब भी खांसी आती है तब ये समझ जाना चाहिए कि कुछ ना कुछ टॉक्सिन हमारी बॉडी के अंदर गया है। अब खांसी दो तरह की होती है, एक ड्राई खांसी और एक बलगम वाली खांसी। तो सुबह के समय जो खांसी होती है वो ब्रोंकाइटिस के कारण होती है। ब्रोंकाइटिस में सूजन हो जाता है, कुछ इन्फेक्शन हो जाता है, उस वजह से होती है। और रात को जो खांसी होती है वो एसिनोफेलिया के कारण होता है, जब उसमें कुछ सूजन आ जाती है उस वजह से होता है। तो क्या होता है ना कि बहुत सारा बलगम हमारी बॉडी के अंदर बन जाता है और बॉडी वीकनेस के कारण उसको बाहर नहीं निकाल पाती है। तो चलिए जानते हैं दोनों तरह की खांसी का इलाज। तो सुबह के समय जो खांसी होती है जो ब्रोंकाइटिस के कारण, उसका इलाज करेंगे हम लोग UB12 पे, जो कि UB12 और जो कि है हमारे ये थंब और शाम वाली खांसी का UB17। दोनों का पॉइंट मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि ये हमारी थंब के ऐसे जॉइंट किए तो ये बीच में जो फुला हुआ आपको दिख रहा है, तो ठीक उससे नीचे यहाँ पे ब्लैक डॉट आपको दिख रहा है, यहाँ पे है UB12। और ठीक ये दोनों फिंगर्स में ये जो ओपन एरिया आ रहा है, इससे ठीक नीचे जाएंगे यहाँ पे UB17। ये दो पॉइंट है। तो इन दोनों पॉइंट पे आप येलो कलर लगाइएगा या फिर चक्र मैग्नेट। मैं आपको दिखाती हूँ चक्र मैग्नेट से कैसे करना है। ये होता है हमारा चक्र मैग्नेट, दिख रहा है यहाँ से येलो और अंदर वाइट, और ठीक उसके ऑपोजिट में वाइट होता है और अंदर येलो होता है। तो इन दोनों पॉइंट को हम लोग सेडेशन करेंगे। मतलब येलो वाला जो छोटा येलो है, ये वाला ये ऊपर रहेगा, वो आपको दिखता रहेगा। और ये जो चारों तरफ बड़े वो जो सर्कल के अंदर जो येलो कलर है, उसको आप पेपर टेप लेंगे, उसमें चिपका देंगे। ये इसको करने के लिए आप थोड़ा चौड़ा वाला टेप लीजिएगा। तो इसको सेडेशन करना है तो आप क्या करोगे कि जो वाइट वाला पार्ट है ये आप टेप में चिपकाएंगे और येलो वाला पार्ट आपके बॉडी में रहेगा, ये बॉडी के ऊपर चिपकेगा और यहाँ पे इस तरह से इसको लेके यहाँ पे ऐसे चिपका देंगे। दोनों पॉइंट पे चिपका देंगे। एक और खांसी होती है जो सोते समय होती है। सोते समय इतनी जोर से वो खांसी होती है और रैकलिंग पोजीशन में भी सांस घुटने लगता है। मतलब जब हम लोग बैठते हैं तभी भी आराम नहीं आती है। तो उसके लिए एक पॉइंट है LU2। वो आपके इंडेक्स फिंगर्स में ये जो जॉइंट है, ये जॉइंट के ठीक नीचे यहाँ पे है LU2। तो इस LU2 को पहले आप कोई भी पॉइंट लेंगे, उसको थोड़ा सा स्टिमुलेट करेंगे। आपके पास ये प्रॉब हो या कोई भी इस तरह की साफ चीज़ लेके उस जगह को थोड़ा सा स्टिमुलेट करेंगे, इस तरह से स्टिमुलेट करेंगे और इसको भी सेडेशन करना है। मतलब वाइट वाला पार्ट जो रहेगा वो बॉडी में टच रहेगा और येलो आपको ऊपर से दिखता रहेगा। तो फ्रेंड्स, ये पॉइंट है,
आप इस पॉइंट को लगाइए, मेरे को पूरा यकीन है कि आपको बहुत आराम मिलेगा। और इसको प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सभी को इससे लाभ ले सके, सबको इससे अच्छा लाभ हो। तो मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू।